मैंने 2 कप दही ले ली। फिर 1 कटोरी सूजी ले ली, 1 कटोरी घर का भुना हुआ सूजी ले ली। फिर उसको अच्छे से मिक्स किया। मिक्स करने के बाद में मैंने एक तरफ प्याज शिमला मिर्ची कट करके रखी थी, वो भी डाल दिया। वो डालने के बाद मैंने अच्छे से मिक्स किया। मुझे बनानी थी मसाला इडली, तो मसाला इडली के लिए फिर मैंने नमक डाली उसमें 1 चम्मच। फिर मैंने थोड़ी सी मिर्ची डाल दी। मिर्ची डालने के बाद थोड़ा गरम मसाला डाल दी। गरम मसाले के बाद किचन किंग मसाला डाल दी। फिर इसको अच्छे से मिक्स किया। फिर एक तरफ मैंने कच्चा टमाटर की चटनी बनानी थी, वो भी बना लिया। फिर एक तरफ मैंने पानी चढ़ाई थी इडली के लिए। फिर उस बैटर को भी डाल दिया, खचा को। डालने के बाद मेरी इडली रेसिपी तैयार है। मसाला